हेलो दोस्तों, तो आज मेरे पास है ये मीवी ब्लूटूथ स्पीकर और इसका नाम है रोम 2। तो आज इस वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो देख सकते हैं इसका बॉक्स है जो इस टाइप का दिखता है। बॉक्स के फ्रंट में इसके कुछ फीचर्स लिखा है। 5 वाट HD साउंड स्पीकर मिलता है, 24 आवर प्लेबैक है, ब्लूटूथ 5.0 सपोर्ट करता है। इसके बाद कुछ फीचर्स पीछे की तरफ हैं। तो यहाँ पे आपको सुपर सॉलिड बेस विथ पावरफुल ड्राइवर दिया है, प्रीमियम बिल्ड है, मेटालिक ग्रिल है, पेयर टू रोम स्पीकर फॉर डबल साउंड, यानी कि आप दो स्पीकर को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं। पोर्टेबल एंड इजी टू कैरी है, वाटर एंड डस्ट प्रूफ है, 24 आवर्स प्लेबैक है, 2000 mAh की बैटरी है एंड प्राउडली मेड इन इंडिया है। 1 ईयर लिमिटेड वारंटी भी है। तो ये स्पीकर आपको ऑफर प्राइस में 899 में मिल जाते हैं। तो फटाक से बॉक्स को ओपन करते हैं। तो सबसे पहले ग्रीन एंड ब्लैक मीवी का ब्रांडिंग देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको डॉक्यूमेंटेशन मिलता है। तो अब आते हैं अपने स्पीकर के तरफ। तो ये है मीवी रोम 2। तो इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। इसमें 2 केबल मिलता है। जो फर्स्ट केबल है इससे हम इसे चार्ज कर सकते हैं और जो दूसरा केबल है उसे किसी डिवाइस के कनेक्ट कर सकते हैं। तो अब आते हैं अपने स्पीकर के तरफ। स्पीकर देखने में काफ़ी बढ़िया है और इसके ऊपर के तरफ कुछ कंट्रोल्स हैं। ऑन ऑफ बटन है, एक प्ले और पॉज का बटन है, एक प्लस और एक माइनस है और लेफ्ट साइड में एक ऑक्स इन का पोर्ट है, चार्जिंग पोर्ट है। इसमें आपको माइक भी मिलता है कि आप कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं। तो देखते हैं थोड़ा साउंड टेस्ट करके। तो स्पीकर को फ़ोन के साथ पेयर करते हैं। तो स्पीकर फ़ोन के साथ पेयर हो गया है। तो म्यूजिक प्ले करके देखते हैं। Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my... मुझे इसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा लगा। बेस लेवल काफ़ी बढ़िया है। 5 वाट के स्पीकर में काफ़ी अच्छा साउंड आया। तो ओवरऑल डिज़ाइन और साउंड के हिसाब से मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। तो आप भी कमेंट में बताइएगा आपको कैसा लगा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।